Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bless you, Jesus of Nazareth. Lord, we glorify your name. Hallelujah. Bless you, Yahushua HaMashiach. Hallelujah. praise you, King of glory. We magnify your name. Hallelujah. We magnify your name. We magnify you, Jesus of Nazareth. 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 Hallelujah. Bless you, Jesus. Hallelujah. सबको जय मसीह की. आपको मेरी आवाज आ रही है? प्लीज बताइए मुझे. कैन यू ऑल हियर मी? हालेलुया. लॉर्ड वी ब्लेस योर नेम. लॉर्ड वी ब्लेस योर नेम. लॉर्ड जीसस वी ब्लेस योर होली नेम. हालेलुया. ब्लेस योर होली नेम. ब्लेस योर होली नेम लॉर्ड. लॉर्ड वी मैग्निफाई यू. वी ग्लोरीफाई यू. हालेलुया. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Blessed King of glory, we magnify your name. King of glory, we magnify your name. Blessed King of glory, we magnify your name, Lord. We magnify your name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, we bless you. One moment, let me just turn on the light. Turn on the fan, rather. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Brother Raman has sent me this stand. This has really made things a lot easier. Hallelujah. आप सबको जय मसीह की. आई होप एंड बिलीव दैट यू ऑल आर डूइंग वेल एंड रिजॉइसिंग इन द लॉर्ड. प्रभु यीशु मसीह आप सबको बहुत आशीष दे. हालेलुया. आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है ना? क्लियर? आई एम यूजिंग दिस ब्लूटूथ. आवाज़ क्लियर आ रही है? प्लीज़ बताइए मुझे. हालेलुया. थैंक यू जीसस. प्रभु आपका धन्यवाद हो. हालेलुया. आइए हम प्रार्थना करें. हालेलुया. लॉर्ड जीसस वी ब्लेस योर होली नेम. लॉर्ड वी मैग्निफाई यू. लॉर्ड वी प्रेज योर नेम. वी कम बिफोर योर थ्रोन ऑफ ग्रेस लॉर्ड थ्रू द ब्लड ऑफ द लैम. वी थैंक यू फॉर ग्लोरियस एक्सेस लॉर्ड दैट यू हैव गिवन अस थ्रू द ब्लड ऑफ द लैम. हालेलुया. Through the blood of the Lamb. Through the blood, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. मेरी आवाज आ रही है आप सब लोगों को? हालेलुया. सबको मेरी आवाज आ रही है? हालेलुया. Is this Bluetooth working? Hallelujah. Hallelujah. Let me just use the headphones. I'm not very sure. Hallelujah. All is well. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. All right. Praise the name of the Lord. Lord,
shed light into our hearts, Lord, and open our eyes, Lord, that we may see the wondrous things that are underlined in your word. Father, I draw the hedge of the blood of Jesus over this broadcast. Let the blood of Yahushua HaMashiach flow over this fellowship. Blood of Yahushua HaMashiach flow over this fellowship, Father. In the holy name of Jesus of Nazareth. Amen. Hallelujah. मैं परमेश्वर के वचन में से एक छोटा सा संदेश दूंगा. सबसे पहले हम पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार में से, गॉस्पल अकॉर्डिंग टू सेंट जॉन, चैप्टर नंबर 8. गॉस्पल अकॉर्डिंग टू सेंट जॉन चैप्टर नंबर 8, और उसके शुरू से मैं पढ़ता हूँ आपके लिए. यूहन्ना रचित सुसमाचार 8 अध्याय के पहले कुछ वचनों में से. लेकिन सबसे पहले मैं पढ़ता हूँ आपके लिए वचन नंबर 12, वर्स नंबर 12. Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. अगर आप चैप्टर नंबर 8 टू चैप्टर नंबर 10 पढ़ते हैं जॉन्स गॉस्पल में, दो यीशु मसीह दो बार ये स्टेटमेंट देते हैं यूहन्ना रचित सुसमाचार में. दो बार ये बात कहते हैं, आई एम द लाइट ऑफ द वर्ल्ड, ही दैट वॉकेथ आफ्टर मी शैल नेवर स्टम्बल इन द डार्कनेस बट शैल हैव द लाइट ऑफ लाइफ. अगर आप देखेंगे 8 to 10th चैप्टर तक, द जूइश पीपल आर सेलिब्रेटिंग ए फीस्ट विच इज कॉल्ड द फीस्ट, which is not actually mentioned in the Bible. It is not included in the original feast that the Lord gave, but it is called Hanukkah. जब ये जो मनोरा था, इसका तेल प्रतिदिन चेंज करना पड़ता था, डेली. लेकिन जब 6 days वॉर लगी, तो जूश लोग इसका तेल चेंज नहीं कर पाए. लेकिन ये मनोरा सुपर नेचुरली जलता रहा. And Israel was able to conquer and retrieve Jerusalem. वो लड़ाई जीत गए. यहोवा परमेश्वर ने इज़राइल को विजय दी और उन्होंने हैकल को शुद्ध किया. और ये 7 चराग जिनमें सुबह शाम तेल डाला जाता था, सुपर नेचुरली जलते रहे. तो जूश लोग उस पर्व को मनाते हैं, जैसे हमारे देश में चिराग जलाते हैं ना एक पर्व को, ऐसे बहुत सी रोशनियाँ करते हैं, चारों तरफ रोशनियाँ करते हैं और हनुका को सेलिब्रेट करते हैं. तो यीशु मसीह क्या कहते हैं, यीशु मसीह कहते हैं आई एम द लाइट ऑफ द वर्ल्ड, दो खास ओकेजन्स पे. अब मैं आपको बताना चाहता हूँ वचन इसका, 8 का पहले वचन से पढ़िए आप. 8 का पहले वचन से, जीसस वेंट अन टू माउंट ऑफ ऑलिव्स अर्ली इन द मॉर्निंग एंड केम अगेन इन टू द टेम्पल. And all the people came unto him and he sat down and taught them. यीशु मसीह जैतून के पहाड़ पे गया और बड़ी सुबह यीशु मसीह टेम्पल में आया. और लिखा है बहुत सारे लोग यीशु मसीह के पास आए और यीशु मसीह उन्हें वचन सिखाने लगा. बड़ी सुबह यीशु मसीह, हम देखते हैं रात को भी परमेश्वर का वचन सिखाते हैं, मिडल ऑफ द नाइट को भी एक जूश रब्बी से बातचीत करते हैं. दोपहर की वेला यीशु मसीह खड़कती धूप में कुएं की मुंडेर पे बैठ के एक स्त्री की वेट करते हैं. अर्ली मॉर्निंग यीशु मसीह जाके वचन सिखाते हैं, दोपहर को वचन सिखाते हैं, सांझ को वचन सिखाते हैं. यीशु मसीह हर समय अपने भेजने वाले की इच्छा को पूरा करने में तत्पर है. हालेलुया, हर समय परमेश्वर के काम को पूरा करते हैं. क्योंकि प्रभु यीशु मसीह कहते हैं मेरा भोजन मेरे भेजने वाले की इच्छा को पूरा करना है. हालेलुया. तो यहाँ पे लिखा 3 वचन में, एंड द स्क्राइब्स एंड द फारसीज ब्रॉट अन टू हिम ए वुमन टेकन इन अडल्ट्री एंड व्हेन दे हैड सेट हर इन द मिड्स दे से अन टू हिम, मास्टर दिस वुमन वॉज टेकन इन अडल्ट्री इन द वेरी एक्ट. नाउ मोसेस इन द लॉ कमेंडेड अस दैट सच शुड बी स्टोन्ड बट व्हाट सेस्ट थाउ. यीशु मसीह हैकल के आंगन में, बहुत बड़ा हैकल का आंगन था, स्टोन्स की पेमेंट थी वहाँ पे, ब्यूटीफुल स्टोन का फ्लोर था,
उस पे बैठ के यीशु मसीह सुबह सुबह कलाम सिखा रहे हैं। और फरीसी और जो स्क्राइब्स हैं, ग्रीक वर्ड है ग्रामेटियोस, जहाँ से ग्रामर वर्ड निकला है, ये लिखने वाले थे, लिखारी, व्यवस्था को, पुस्तकों को लिखने वाले लिखारी थे। ये एक औरत को पकड़ के लाए और यीशु मसीह से कहते हैं, ये औरत शी इज़ कॉट इन द वेरी एक्ट ऑफ अडल्ट्री, ये जना करते पकड़ी गई है। लेकिन आपको मालूम व्यवस्था में क्या लिखा है ड्यूट्रॉनमी में, कि स्त्री और पुरुष दोनों को सजा मिलेगी यदि वो जनाकारी करेंगे, सेक्सुअल इमोरालिटी में पकड़े गए, अडल्ट्री में, फर्निकेशन में। लेकिन ये पुरुष को छोड़ देते हैं, केवल औरत को पकड़ कर लाते हैं और क्या कहते हैं, नाउ मोजेज इन द लॉ कमेंडेड अस। यीशु मसीह को क्या दिखाते हैं, ऐसे दो टैबलेट दिखाते हैं, लॉ की दो टैबलेट, और कहते हैं मोजेज हमें ये कहता है। हालांकि ये ही यहूदी लोग, दे वुड नॉट टीच फ्रॉम मोजेज, ये मूसा की व्यवस्था को नहीं सिखाते थे। मैंने आपको कई बार पहले बताया, जब ये बेबीलोन में गए, बेबीलोन में जाके इन लोगों ने परमेश्वर के कलाम को, मूसा की जो व्यवस्था थी, मूसा की व्यवस्था के ऊपर इनके रब्बियों ने टीका टिप्पणी की, कमेंट्री की, और उसके ऊपर इंटरप्रिटेशन अपनी दी इन्होंने, और उस टीका टिप्पणी को इन लोगों ने अलग से लिखा, जिसे हम कहते हैं गमारा। और इन्होंने पूरी की पूरी जो परमेश्वर की व्यवस्था थी उसको बदल दिया और उसमें अपने रीति रिवाज और अपनी परंपराएं, अपनी इंटरप्रिटेशंस, अपनी ट्रांसलेशन, अपनी कमेंटरीज बीच में ऐड करके उसका नाम इन्होंने रखा टैलमुड। टैलमुड में इन लोगों के अपने कानून थे, अपनी व्यवस्थाएं थी, अपने नियम थे, टैलमुड। और इसराइली लोगों की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि परमेश्वर के लिखे हुए वचन से ज़्यादा क्रीडेंस, ज़्यादा महत्व ये ओरल लॉ को देते थे। जूश लोग मानते थे कि एक ऐसी व्यवस्था जो यहोवा ने केवल बोली है, मूसा को लिखने की अनुमति नहीं दी, उसको ये लोग कहते हैं ओरल लॉ। ओरल लॉ, जो ओरल लॉ था उसको इन्होंने लिखा, अपनी इंटरप्रिटेशन की और उसकी टीका टिप्पणी की। वो लिखा नहीं जा सकता लॉ, उसकी जो कमेंटरी की, उसका नाम इन्होंने रखा हलागा। और जो कलाम का इन्होंने तर्जुमा किया अपनी बुद्धि से, अपने इनके जो बड़े बड़े रब्बी हुए, बड़े बड़े सीयर हुए, उन लोगों ने जो उसकी कमेंटरी की, उसको इन लोगों ने कंपाइल किया, उसका नाम इन्होंने रखा हगाडा। हलागा एंड हगाडा, ये दो स्ट्रीम थी, ओरल लॉ और रिटन लॉ की। लेकिन ये मुंह जवानी दी गई व्यवस्था के ऊपर इनकी अपनी कमेंटरी है और लिखे हुए वचन व्यवस्था के ऊपर भी इनकी अपनी कमेंटरी है। और इन सबको मिला के इन लोगों ने बनाया टैलमुड। अगर आप अध्ययन करेंगे हलागा का, हगाडा का, टैलमुड का, और उसमें से किताब निकाली इन्होंने जिसका नाम है गमारा। और फिर इन्होंने व्यवस्था की पांच किताबों की सारी डूज एंड डोंट को लिखा, 613 है वो, 613 उत्पत्ति से लेके व्यवस्था सार तक 613 आज्ञाएं हैं, जिसमें से 400 से ज़्यादा हैं डूज और 200 से थोड़ा कम है डोंट। डूज एंड डोंट दोनों को निकाल के इन्होंने लिखा, जिसका नाम है मिशना। तो ये लोग किसे मानते थे? ये लोग मानते थे हलागा को, हगाडा को, ये लोग मानते थे गमारा को, टैलमुड को और मिशना को। आपको मालूम टैलमुड में क्या लिखा है? मैं कोट करता हूँ, टैलमुड में लिखा है, अगर 1,000 नबी खड़े हों और उनके संग एलिया आके खड़ा हो जाए, 1001, परमेश्वर के 1,000 नबी खड़े हो गए और संग में एलिया खड़ा हो गया, अगर वो कोई बात कहते हैं जो यहूदियों की किताब से मेल नहीं खाती है, किससे? हलागा से, अगाडा से, और मेल नहीं खाती है टैलमुड से और मिशना से, और मेल नहीं खाती है गमारा से। तो आपको मालूम टैलमुड में क्या लिखा है? आपने टैलमुड को मानना है, उनकी नहीं माननी है।
तो प्रभु क्या कहते हैं यहूदियों से, कहते हैं अगर तुम मूसा को पढ़ते और मूसा की आज्ञा मानते तो तुम मेरे पास आते, क्योंकि मूसा तो मेरी गवाही देता है। प्रभु क्या कहते हैं मरकुस 25 सुसमाचार 7 अध्याय के 6 वचन में, तुम अपने पुरखों की रीतियां, अपने रबियों, अपने उस्तादों की परंपराएं, अपने उस्तादों के बनाए हुए कानून, जो परमेश्वर के कलाम पे उन लोगों ने टीका टिप्पणी की है, परमेश्वर के कलाम की जो उन लोगों ने व्याख्या की है, परमेश्वर के कलाम की उन लोगों ने जो कमेंट्री की है, तुम वो सिखाते हो, और जो तुम्हारे पुरखों ने तुम्हें रीति रिवाज सिखाए हैं, परंपराएं सिखाई हैं, रस्में सिखाई हैं, वो सिखाते हो, यहोवा के कलाम को तुम रद्द करते हो। मैंने आपको बताया यीशु मसीह ने जो अपना पहाड़ी उपदेश दिया ना, यीशु मसीह अपने पहाड़ी उपदेश में धज्जियां उड़ा रहे हैं यहूदियों की। आपने सिर्फ पहली 8 आयतें देखी ना जो मैंने आपको बताया था सुबह, 8 ऐसी आत्मा वाले लोग जिन्हें यीशु मसीह धन्य कहता है, 8 अलग स्पिरिट हैं वो, और वही फल हैं पवित्र आत्मा के जिन्हें यीशु मसीह कहता है धन्य है, ब्लेसड आशेर, मैंने आपको सुबह बताया था। लेकिन आप पढ़ें पहाड़ी उपदेश सिर्फ वहीं ख़त्म नहीं हुआ, पहाड़ी उपदेश मत्ती 6 में मत्ती 7 में चल रहा है, और यीशु मसीह उनके फरीसियों के सदूकियों के पुरोहितों के याजकों के लावियों के यहूदी धर्म के अडंबरों के रीति रिवाजों के और उन बनाई परंपराओं के जिनके पीछे परमेश्वर के पवित्र आत्मा की इंस्पिरेशन नहीं है, वो उन्होंने खुद बनाए हैं, खुद उन्होंने अपने लिए ये सारे रीति रिवाज परंपराएं और ये तरह तरह की बातें बना ली हैं और वो उसे सिखाते हैं, परमेश्वर का कलाम नहीं सिखाते। समझ रहे हैं मेरी बात? यीशु मसीह इसी का विरोध कर रहा है। आप पढ़ेंगे मत्ती रचित सुसमाचार 5 अध्याय 6 अध्याय में चलिए, वहां पे यीशु मसीह 9 बार कहते हैं, क्या कहते हैं, तुमने सुना है ऐसा है पर मैं कहता हूं। फिर यीशु मसीह कहते हैं तुमने सुना है पर मैं कहता हूं, तुमने सुना है, जो उन्होंने सुना है वो है ओरल लॉ, वो लिखा हुआ कानून नहीं है, वो ओरल लॉ है जिसे ज्यूइश लोग हलागा कहते हैं, वो उसे मानते थे, इसे नहीं मानते थे। आज भी लोग इसे नहीं मानते हैं चर्च में, अपना तर्जुमा कर रहे हैं पादरी लोग, अपनी व्याख्या, अपनी इंटरप्रिटेशन, अपनी बुद्धि की बातें सिखाते हैं, ये नहीं सिखाते इसमें क्या लिखा है। आपको मालूम पृथ्वी पे सजा क्यों आती है? इसराइलियों के ऊपर प्रभु ने कहा मैं तलवार भेजूंगा, प्रभु ने कहा मैं अकाल भेजूंगा, प्रभु ने कहा मैं मरी भेजूंगा, प्रभु ने कहा मैं जंतु भेजूंगा, ये 4 सजाएं हैं, यही है पूरी बाइबल में। तलवार, अन्य जाति के राजा आके उन्हें गुलाम बना के लेके जाते हैं, फिर अकाल पड़ता है, फिर मरी आती है, फिर भी प्रभु कहता है अगर तुम नहीं सुधरोगे तो मैं जंतु भेजूंगा, बीस्ट। अभी दुनिया में किसने आना है? जंतु ने आना है, बीस्ट, जिसे एंटी क्राइस्ट कहा गया है। वो कहाँ से उठ रहा है? 13 अध्याय आप पढ़ लीजिएगा, प्रकाशित वाक्य, वो समुन्द्र में से निकल के बाहर आ रहा है, 3 जगह से आ रहा है, तीनों ही झूठा मसीह, जंतु और कौन, बीस्ट और अजगर, अजगर, 3 है ये। जैसे पिता पुत्र पवित्र आत्मा त्रिएकता है, वैसे झूठा मसीह की, शैतान की और वो अजगर की त्रिएकता है। हवा में से आएंगे, आकाश में से, जमीन के नीचे में से निकलेगा अबदोन, जिसका नाम अपोलियन है, और पानी में से आएगा, पानियों में से निकल रहा, समुद्रों में से, बीस्ट। तो ये बीस्ट आ रहा दुनिया पे राज करने के लिए, यहोवा दुनिया को बीस्ट के, जंतु के हवाले करेगा, ये बीस्ट है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, ये बीस्ट है जिसके ऊपर शासन करेगा एंटी क्राइस्ट। एंटी क्राइस्ट का मतलब आपको मालूम क्या है? मसीह की जगह लेने वाला। हालेलुया। तो प्रभु यीशु मसीह क्या करते हैं? प्रभु यीशु मसीह सुबह सुबह हैकल में कलाम सिखा रहे हैं। तो एक औरत को पकड़ कर लाए हैं और यीशु मसीह को कहते हैं, ये 2 टैबलेट दिखाते हैं, इधर लिखा है मूसा कहता है ऐसी औरत को पत्थर मार मार के मारो। तो आपको मालूम क्या करते हैं प्रभु यीशु मसीह? सुने, 5वां वचन है यूहन्ना 8:5, नाउ मोसेस इन द लॉ कमेंडेड दैट सच शुड बी स्टोन, व्हाट सेज दाउ। ये यीशु मसीह को अजमाने आए हैं। यदि यीशु मसीह औरत को जाने देता है
तो ये कहेंगे कि ये मूसा की व्यवस्था के विरुद्ध जाता है। यदि यीशु मसीह औरत को सजा देता है तो ये कहेंगे कि यीशु मसीह झूठ कहता है कि मैं पापियों को बचाने आया हूँ। समझ रहे हैं आप? तो देखें, दिस दे सेड, छठा वचन, टेम्पटिंग हिम दैट दे माइट हैव टू अक्यूज हिम, बट जीसस स्टूप्ड डाउन। ये यीशु मसीह को फांसने के लिए, यीशु मसीह की परीक्षा लेने के लिए उन्होंने कहा, पर यीशु मसीह झुका और अपनी उंगली से नीचे कुछ लिखने लगा। वो जो ऐसे पूरा फ्लोर बना हुआ है कल का, वो पत्थर का है बना हुआ, पूरा पत्थर का, ब्यूटीफुल, लेकिन वहाँ पे गंदगी है, डस्ट पड़ी हुई है, अभी झाड़ू नहीं फेरी गई, सफाई नहीं की गई। तो यीशु मसीह झुक के अपनी उंगली से क्या कर रहा है, डस्ट के अंदर कुछ लिखता है। एज दो ही हर्ड देम नॉट, ऐसे लिख रहा है जैसे यीशु मसीह ने उन्हें सुना ही नहीं। इधर भीड़ खड़ी है सामने, फरीसियों की, सदूकियों की, शास्त्रियों की, पुरोहितों की, बहुत बुद्धिमान लोग हैं, धर्म के ठेकेदार हैं, सफ़ेद वस्त्र पहने हुए हैं, मठाधीश हैं, धर्माधिकारी हैं, प्रधानाचार्य हैं, आचार्य जी हैं, स्वामी जी हैं, गुरुवर हैं, बहुत बुद्धिजीवी हैं, धर्म शास्त्रों का ज्ञान रखने वाले प्रचंड पंडित और विद्वान लोग खड़े हैं। एक औरत है बीच में, ऐसे इधर यीशु मसीह बैठे हैं, सेंटर में एक औरत को खड़ा किया हुआ है, अबला सी औरत है, जो उसके संग, आप देखिए, जनाकारी औरत अकेली नहीं कर सकती, लेकिन पुरुष को पकड़ के नहीं लाए। बाइबल में लिखा है, व्यवस्था विवरण में, दोनों का न्याय होना चाहिए, औरत को लाए हैं। और ऐसे इधर यीशु मसीह बैठे हैं, इधर ये धर्म के ठेकेदार खड़े हैं, इनके हाथ में पत्थर हैं, और औरत को बीच में खड़ा किया है। इधर यीशु मसीह बैठे हैं और यीशु मसीह को परखना चाहते हैं। देखिए, मिट्टी के पुतले की जरूरत, उसकी परख ले रहा है जिसने अंबर को तंबू की तरह ताना हुआ है, उसकी परख ले रहा है मनुष्य जिसने पृथ्वी को बिना टेक के लटकाया हुआ है, उसकी परख ले रहा है जितने करोड़ों गुना करोड़ों गुना करोड़ों गुना करोड़ों तारे हवा में लटकाए हुए हैं, वो अपने अपने ऑर्बिट में घूमते हैं, जो चारों दिशाओं की हवा को मुट्ठी में बंद कर लेता है, जिसके कोप के आगे पहाड़ पिघल के लावा हो जाते हैं, जो समुद्रों के पानियों को ऐसे उठा लेता है, जिसकी जिसकी गर्जना से हिरणियों के गर्भ गिर जाते हैं, जो अपनी मुट्ठी खोल के सृष्टि को तृप्त करता है, जो अगम्य ज्योतियों में वास करता है, जो नूर का वस्त्र पहन के रहता है, जो पवन को पंख बना के उड़ता है, जो अमोघ है, अजन्मा है, जिसकी विधियां, जिसके राह कोई नहीं जानता, जो सनातन काल से है, सनातन काल का परमेश्वर है, जिसकी बुद्धि सनातन और अमोघ है, जिसके काम आश्चर्य से भरे हुए हैं, मनुष्य अपनी बुद्धि से, अपने ज्ञान से जिसे जान नहीं सकता, वो सृष्टा मानव की देह में पृथ्वी पे आया है, उसकी परीक्षा लेना चाहता है इंसान। अब यीशु मसीह ऐसे एक्टिंग कर रहे हैं जैसे यीशु मसीह ने सुना ही नहीं, और ज़मीन पे क्या कर रहे हैं, लिख रहे हैं। सातवां वचन, सो दे कंटिन्यूड आस्किंग हिम, उससे पूछते रहे। ही लिफ्टेड अप हिमसेल्फ एंड सेड अन टू देम, उसने, वो नीचे लिख रहा था, उसने अपनी ऐसे सर उठाया और उनकी ओर देखा, और आपको मालूम क्या कहा, ही दैट इज़ विदाउट सिन अमंग यू लेट हिम फर्स्ट कास्ट ए स्टोन एट हर। ठीक है, सौरत को पत्थर मारो, लेकिन तुम में से जिसने कभी कोई पाप ना किया हो वो इस औरत को पहला पत्थर मारे। ऐसे स्टोन थे उनके हाथ में। यीशु मसीह के मुंह से ये जीवित वचन निकला। आपको मालूम, जब यीशु मसीह बोलता है, मनुष्य का हृदय के आर पार निकल जाते हैं उसके कलाम। उनकी आत्मा छिद गई, उनकी जान छिद गई उसका वचन सुन के। क्यों? क्योंकि यूहन्ना 6:63 में यीशु मसीह कहते हैं, जो शब्द मैं तुमसे बोलता हूँ वो आत्मा और जीवन है। यीशु मसीह प्रवचन नहीं करते, यीशु मसीह धर्म दर्शन की बातें नहीं बताते, यीशु मसीह दार्शनिकता के ऊपर परिचर्चा नहीं करते। यीशु मसीह के मुँह से शब्द निकलते हैं जो मुर्दों को जिंदा करते हैं, जो ब्रह्मांडों को रच देते हैं। वो शब्द यीशु मसीह के मुंह से हैं निकलते हैं, जो आत्मादायक हैं और जो जीवन देते हैं। हालेलुया। इनकी आत्मा छिद गई, लेकिन इन्होंने अपने ऊपर धर्म के कपड़े पहने थे, मज़हब के, रीति रिवाजों के, परंपराओं के,
और घमंडी थे, अडंबर से भरे थे। प्रभु ने कहा जो तुम्हारे में बिना पाप के हो, यीशु मसीह का शब्द चीर के चला गया उनको, वो सब पापी थे। एक ही हमाम में सभी नंगे, हालेलुया। आपको मालूम इस औरत के ऊपर एक ही था जो पत्थर मार के इस औरत को मार सकता था, वो है यीशु मसीह। केवल वो पत्थर मार सकता था, लेकिन वो पत्थर मारने नहीं आया। वो कहता मैं पापियों को बचाने और उन्हें मुक्ति देने आया हूँ। हालेलुया। अब यीशु मसीह बोलता है इनसे, औरत को कुछ नहीं कह रहा है। वो औरत इधर पीछे खड़े हैं धर्म के ठेकेदारों का झुंड, इधर यीशु मसीह बैठे हैं, बीच में औरत खड़ी है। ये औरत दो युगों के बीच में खड़ी है। उस तरफ है व्यवस्था जो ये कहती है जो जान पाप करेगी सचमुच मरेगी। व्यवस्था सिद्ध है, व्यवस्था में कोई कमी नहीं है। व्यवस्था परमेश्वर का नूर है, उस नूर में, उस रोशनी में हर मनुष्य नंगा है। और मनुष्य के बढ़िया से बढ़िया धर्म के काम गले सड़े चिथड़ों की नाई है उस संपूर्ण तेज के आगे, परमेश्वर के उस अद्वितीय प्रकाश के आगे, परमेश्वर की परफेक्ट संपूर्ण सिद्ध व्यवस्था के आगे मनुष्य कहीं ठहर नहीं पाएगा। आपको मालूम आप व्यवस्था, आप धर्म के द्वारा बचाए जा सकते हो, लेकिन जरा भी गलती आप नहीं कर सकते। सर्वांग सिद्ध आपका जीवन चाहिए। ये औरत को दो युगों के बीच में खड़ा कर दिया उन्होंने। इधर अनुग्रह बैठा है यीशु मसीह देधार के, परमेश्वर की करुणा का सागर इंसान की गोश्त में आया है जमीन पे, वो बैठा है इधर। और उधर धर्म के ठेकेदार जो पत्थर लिए हाथ में है, और बीच में ये औरत खड़ी है। अब यीशु मसीह नीचे लिखता है पहले, और वो उसे पूछते रहे, तो वो एक शब्द बोलता है रेमा, कि जिसके अंदर पाप नहीं है। जब यीशु ने बोला होगा ना, उनके हृदय फटे होंगे अंदर से, उनके गुर्दे कांपे होंगे, उन्हें पता था कि हम पापी हैं। हालेलुया। लेकिन क्या लिखा है, प्रभु ने कहा वो उस पे पत्थर मारे, तो 9 वचन में लिखा है, 8 वचन में लिखा है, एंड अगेन ही स्टूप डाउन एंड रोट ऑन द ग्राउंड। फिर वो झुका और लिखने लगा उंगली से। वो जो फ्लोर था ना, फर्श था पत्थरों का बना हुआ, उसके ऊपर मिट्टी पड़ी थी, डस्ट थी, उस मिट्टी में प्रभु फिर लिखने लगा। एक बार पहले लिखा उसने, अब दूसरी बार लिख रहा है। आपको मालूम पहली बार क्या कह रहा था यीशु मसीह, वो यीशु मसीह को दिखा रहे थे व्यवस्था, कि ये दो तख्तियाँ हैं, ये यहोवा ने मूसा को लिख के दिए से नहीं पहाड़ पर। ये तख्ती कहती है दाओ शैल्ट नॉट कमिट अडल्ट्री, तू जना मत करना। तो ये यहोवा ने हमें लिख के दी है, ये मूसा की व्यवस्था है, ये हमें ये कहती है। तो यीशु मसीह आपको मालूम लिख क्यों रहा है नीचे, वो धर्म के ठेकेदारों को बता रहा है ये जो तख्तियाँ हैं ना दो व्यवस्था की, जिस उंगली ने इनके ऊपर लिखा है वो यही उंगली है, यही उंगली है। यीशु मसीह बता रहा है मेरी ये उंगली है, इसने लिखी व्यवस्था। यीशु मसीह कहता है अगर मैं परमेश्वर की उंगली से बदरुओं को निकाल रहा हूँ तो स्वर्ग का राज्य तुम्हारे ऊपर आन पड़ा है। परमेश्वर की उंगली ही काफ़ी है। परमेश्वर का हाथ तो बहुत बड़ा है, परमेश्वर का हाथ तो ऐसे ब्रह्मांडों को ढांक देता है। वो कहता है मैं परमेश्वर की उंगली से दुष्ट आत्माओं को निकालता हूँ, तो जान लो कि स्वर्ग का राज्य तुम्हारे ऊपर आन पड़ा। यीशु मसीह दूसरी बार झुकता है और झुक के ज़मीन पर लिखता है। पहली बार वो लिखता है, उन्हें बताता है कि यही है उंगली जिसने व्यवस्था लिख के दी मूसा को। मैंने आपको बताया था कि वो सैफायर स्टोन कैसे बना, सैफायर स्टोन कैसे पैदा होता है। वो सैफायर की तख्तियाँ थी जिस पे यहोवा की उंगली से आग निकलती, आग लेज़र, आग, आग ने लिखा वो कलाम किसके ऊपर, सैफायर स्टोन के ऊपर। इस पे मैंने बताई थी आपको रिसर्च एक ज्यूइश बंदे की, एक ज्यूइश साइंटिस्ट की, कैसे सफायर बनता है। प्रभु कह रहे हैं ये वही उंगली है जिसने ये व्यवस्था लिखी है, मैं वही हूँ जिसने ये व्यवस्था दी है। लेकिन वो माने नहीं, प्रभु ने अपना कलाम भेजा कि जिसके अंदर पाप ना हो वो पहला पत्थर मारे। उनका हृदय कांप गया, उनके गुर्दे कांप गए, लेकिन फिर भी वो हिले नहीं वहाँ से।
पर उस पत्थर के ऊपर उनकी पकड़ जरूर ढीली हो गई। तो फिर प्रभु दोबारा झुका, आठवें वचन में फिर लिखने लगा। तो लिखा है नौ वचन में, एंड दे विच हर्ड इट, यीशु मसीह बोल नहीं रहा है अब, बट लिखा दे हर्ड इट। हालेलुया, यीशु मसीह जमीन पे लिख रहा है। आपको मालूम क्या लिखा कलाम के अंदर? मालूम आपको कलाम में क्या लिखा है? सुनिए एक वचन सुनिए, यिर्मयाह नबी की किताब निकालिए, यिर्मयाह उसका 17 अध्याय, यिर्मयाह नबी की पुस्तक उसका 17th chapter, यिर्मयाह 17th chapter, यिर्मयाह 17 और उसका 13 वचन आपके लिए पढ़ता हूँ, सुने ध्यान से। यिर्मयाह 17:13, ओ लॉर्ड द होप ऑफ इज़राइल, ऑल दे दैट फॉरसेक दी शैल बी अशेम्ड, एंड दे दैट डिपार्ट फ्रॉम मी शैल बी रिटन इन द डस्ट ऑफ द अर्थ बिकॉज दे हैव फॉरसेकन द लॉर्ड द फाउंटेन ऑफ द लिविंग वाटर्स। क्या लिखा है यिर्मयाह 17:13 में? कि वो लोग जो यहोवा परमेश्वर को त्याग देते हैं, वो शर्मिंदा होंगे जो प्रभु को त्याग देते हैं, वो लोग जो प्रभु यहोवा को छोड़ देते हैं उनका नाम मिट्टी की धूल में लिखा जाएगा। यीशु मसीह कुछ लोगों का नाम लिखेगा अपने जीवन की, मेमने के जीवन की पुस्तक के अंदर नाम लिखेगा, जो मोक्ष के अधिकारी होंगे। लेकिन ये वो लोग हैं जो जीवन के जल के सोते को त्यागते हैं। आपको मालूम, मैंने आपको बताया यिर्मयाह नबी की पुस्तक 2:13 में प्रभु यहोवा कहता है, मेरी प्रजा ने 2 पाप किए हैं, उन्होंने मुझे त्यागा जो मैं जो जीवन के जल का सोता हूँ, चश्मा हूँ। और मैंने आपको बताया जीवन के जल के सोतों के लिए 2 शब्द हैं बाइबल में, हिब्रू में, एक है मखौर और दूसरा है आयन। और मैंने उसके ऊपर 5 दिन की आपको शिक्षा दी है, अद्भुत शिक्षा है वो। मखौर एक ऐसा चश्मा है जो बहुत गहरा अंदर अंदर बहता है, जीवन के जल का चश्मा, और इसके अंदर पानी जिंदा होता है। प्रभु कहता है मैं जीवन के जल का जिंदा चश्मा हूँ, मेरी प्रजा ने मुझे त्यागा, उन्होंने अपने लिए हौद बनाए हैं, अपने धर्म के हौद बनाए हैं, अपनी रीति रिवाजों के हौद, अपनी परंपराओं के हौद, अपनी डिनोमिनेशन के हौद, अपने रबियों अपने उस्तादों की शिक्षा की टीका टिप्पणियों के हौद बनाए हैं। और मैंने आपको बताया यहूदी लोगों ने बाबलोन में जाके परमेश्वर के कलाम को ही बदल दिया। आपको मालूम बेबलोन में क्या पैदा हुआ? बेबलोन में एक काला मजहब यहूदियों ने बनाया जिसका नाम है कबाला। बहुत सारे पास्टर लोग कबाला की टीचिंग देते हैं, लेकिन पास्टरों को मालूम नहीं कबाला है क्या। कबाला के अंदर जादूगरी भी है, कबाला के अंदर जादूगरी टाइप भविष्यवाणियां हैं जो यहूदी लोगों का कबाला है, जो शैतान ने दिया इन्हें। कहाँ पे? बाबुल की नगरी में। इन्होंने बाबुल में एरमिक भाषा में, नॉर्दर्न रीजन की एरमिक भाषा में गमारा लिखा, इन्होंने हलागा और हगाडा लिखा, और इन्होंने टैलमुड लिखा और मिशना लिखा। और ये उन किताबों को मानते थे, उन किताबों में लिखी बातों को तरजीह देते थे, इसको नहीं मानते थे। प्रभु ने कहा अगर तुम मूसा को मानते तो तुम मेरे पास आते। प्रभु कहता है इन्होंने जीवन के जल के सोते को त्यागा है, इन धर्म के ठेकेदारों ने, इसलिए इनका नाम मिट्टी की धूल में लिखा जाएगा, मिट्टी की धूल के अंदर। हालेलुया, मैंने आपको बताया था मखौर जो है ये गहरा चश्मा है। हालेलुया, गहरा चश्मा। प्रभु यीशु मसीह 2 बातें कहते हैं, आपको ध्यान से देखना होगा। यूहन्ना रचित सुसमाचार 4:14 में यीशु मसीह सामरी औरत से कहते हैं, जो पानी मैं पीने के लिए दूंगा वो तेरे अंदर एक कुआं बनेगा और उमड़ेगा अंदर ही अंदर, उछलेगा पानी अंदर अंदर। एक अनुभव पवित्र आत्मा का है कि पवित्र आत्मा आपके अंदर कुआं बन के उमड़ेगा। ये जो पवित्र आत्मा का कुआं उमड़ेगा ये आपके लिए है। फिर दूसरी यीशु मसीह बात कहते हैं, एक और इससे बड़ा आत्मा का अनुभव है, वो क्या है? यीशु मसीह कहते हैं यूहन्ना रचित सुसमाचार 7:37 में, यीशु मसीह कहते हैं यदि कोई प्यासा हो वो मेरे पास आए
और मुझसे पिए जीवन का जल, जो मुझसे पिएगा जीवन का जल उसके अंदर से जीवन के जल की नदियां फूट निकलेंगी, उसके अंदर से, अंग्रेजी की कई ट्रांसलेशन में लिखा आउट ऑफ हिज हार्ट शेल फ्लो द इश्यूज ऑफ लाइफ, लेकिन आपको मालूम हिब्रू जो ग्रीक वर्ड है वो क्या है, वहाँ पे जो यूहन्ना लिखता है ओरिजिनल ग्रीक वर्ड, ओरिजिनल ग्रीक वर्ड है कोइलिया, जिसका मतलब आउट ऑफ योर वूम, जहाँ पे जीवन ठहरता है, जो मनुष्य के जीवन की एग्जिस्टेंस है, आधार है, सेंटर ऑफ ह्यूमैनिटी है जो आपके अंदर, वहां से जीवन के जल की नदियां फूट निकलेंगी। नदियां जो फूट के निकलेंगी आपके अंदर से वो आपके लिए नहीं है, जो कुआं उमड़ेगा यूहन्ना 4:14 में वो आपके लिए है, यूहन्ना 7:37 में जो नदियां बह रही हैं वो संसार के लिए हैं। दो अनुभव हैं पवित्र आत्मा के, इसलिए यीशु मसीह अपने चेलों को क्या कहता है, कहता है पवित्र आत्मा ले लो, उसके बाद फिर क्या कहता है, यरूशलेम को मत छोड़ना जब तक पिता का करार तुम्हारे ऊपर ना उतरे, मैं पिता के पास जाके मिन्नत करूंगा और पिता पवित्र आत्मा को शाश्वत रूह को उंडेल देगा। लेकिन उससे कुछ दिन पहले यीशु मसीह अपने चेलों से कहते हैं पवित्र आत्मा ले लो, तो ये दो अनुभव हैं, एक है कुआं जो अंदर उछलता है आपके वो आपके लिए है, एक है जीवन के जल की नदियां जो पंते कुछ के दिन बही वो जगत के लिए हैं। आपके अंदर एक कुआं होगा, आपका रिजर्व है वो, और आपके अंदर से जीवन के जल के सोते फूट निकलेंगे वो संसार के। यहोवा जीवन के जल का सोता है, बहता सोता है, इसके अंदर पुराना पानी नहीं है। प्रभु कहता है मेरी प्रजा ने हौद बनाए हैं यिर्मयाह 2:13, ये हौद हैं धर्म के हौद, ये हौद हैं आपकी अपनी डिनोमिनेशन के हौद, आपकी अपनी संस्था के हौद, आपकी अपनी समझ, आपके अपने ज्ञान की बाइबल की टीका टिप्पणी, आपके अपने कानून, अपनी चर्च कलीसिया के अपनी व्यवस्थाएं जो आपने बनाई हैं वो हैं ये हौद। इन हौदों के अंदर ये टूटे हैं, इनके अंदर जीवन के जल का पानी नहीं है, इनके अंदर सड़ांध मारता पानी है। आपको मालूम पानी ठहर गया तो पानी मर गया, पानी एरोबिक है, पानी को ऑक्सीजन की ज़रूरत है, पानी को चलना ज़रूरी है, अगर पानी ठहर गया पानी में जीवन मर जाएगा, पानी के अंदर पैरासाइट पैदा होने लग पड़ेंगे, बैक्टीरिया पैदा होने लग पड़ेंगे। आपको मालूम जो लोग स्विमिंग पूल बनाते हैं उनको उसकी सफाई रखनी पड़ती है निरंतर, वरना उसके अंदर बैक्टीरिया पैदा हो जाएंगे और नहाने वालों को बीमारियां लगेंगी। पानी बहता चाहिए, परमेश्वर बहते जल का झरना है, हालेलुया। वो कहता आई एम द फाउंटेन ऑफ लिविंग वाटर, मेरी प्रजा ने फाउंटेन को त्यागा, जीवन के जल के सोते को त्यागा, उन्होंने मुझे धर्म बना दिया। आपको मालूम इज़राइलियों ने क्या किया, उन्होंने यहोवा को निकाला अपने जीवन से और अपने लिए यहूदी धर्म बना लिया, यही पाप चर्च ने किया है। प्रभु बाहर खड़े हैं, प्रभु कहते हैं देख मैं बाहर खड़ा क्या कर रहा हूँ, खटखटा रहा हूँ, अंदर आप प्रोग्राम कर रहे हो अपने ईसाई धर्म के, पादरी साहब अपने शो चला रहे हैं, चर्च कमेटी, चर्च ऑर्गेनाइजेशन, एडवाइजरी बोर्ड अपनी मर्जी से अपने प्रोग्राम चला रहे हैं। यीशु मसीह कहाँ है, बाहर खड़ा खटखटा रहा है और क्या कह रहा है, खोलो मैं अंदर आना चाहता हूँ। तो भाई और बहनों, जो चश्मे को त्यागते हैं उनका नाम कहाँ लिखा जाता है, डस्ट के अंदर, मिट्टी में लिखा जाता है, अर्थात वो परमेश्वर के मोक्ष के। अब देखिए ये जो धर्म के ठेकेदार हैं फरीसी सदूकी, पुरोहित हैं, याजक हैं, लेवी हैं, इसके अंदर औरत को पकड़ के लाए हैं और व्यवस्था की दुहाई देते हैं। यीशु मसीह उन्हें बता रहा है मैं हूँ परमेश्वर का कलाम, दे धार के बैठा हूँ तुम्हारे आगे, मैं ही हूँ। लेकिन वो समझ नहीं रहे, तो यीशु मसीह झुक के लिख के बताता है मैंने मेरी उंगली ने कलाम लिखा है, नहीं समझे। फिर कहता है जिसके अंदर पाप ना हो वो पहला पत्थर मारे, नहीं समझे। फिर यीशु मसीह दोबारा लिखने लगा, उनके नाम लिख रहा था यीशु मसीह जो वहाँ खड़े थे मिट्टी में। वचन में क्या लिखा है, फिर वचन में लिखा है यूहन्ना रचित सुसमाचार के 8 में, देखिए यीशु मसीह लिख रहा है, 8 पढ़ेंगे, यूहन्ना 8:8, एंड अगेन ही स्टूप डाउन एंड रोट ऑन द ग्राउंड।
तब वो झुका और फिर मिट्टी के अंदर, धूल के अंदर लिख रहा है नाम, विच दे हर्ड, उन्होंने सुना। पर यीशु मसीह बोला नहीं है, फिर भी उनको सुनाई दिया। अब यीशु मसीह क्या लिख रहा है? उनके नाम लिख रहा है, जिर्मिया 17:13 में, जो जीवन के जल के सोते को त्यागते हैं उनके नाम धूल में लिख के मिटा दिए जाएंगे। ये धर्म के ठेकेदार दया के सागर के, करुणा के सागर के कितना करीब आ गए, मोक्षदाता के कितना करीब आ गए, चंगाई के सोते के कितना करीब आ गए, जीवन को रूपांतर करने वाले स्वामी के कितना करीब आ गए, सृष्टि के रचिता, ब्रह्मांड को बनाने वाले प्रभु के कितना करीब आ गए थे, जिसने चांद तारों को बनाया, जिसने आकाश को तंबू की तरह ताना है, जो पृथ्वी को बिना टेक के लटकाता है, उस महान परमेश्वर के कितने करीब थे ये। वो इनसे बात कर रहा था, कलाम बोल रहा था, इनके दिल को चीर रहा था कलाम, लेकिन इनका धर्म आड़े आया। धर्म का घमंड होता है, बहुत सारे ईसाइयों को भी घमंड है, बड़े बड़े पादरियों को भी घमंड है, केवल वो घमंड यीशु के पास नहीं आने देगा। तो क्या लिखा कलाम में? विच दे हर्ड, जब यीशु लिख रहा है वो उन्होंने सुना है, बीइंग कन्विक्टेड बाय देयर ओन कॉन्शियंस वेंट आउट वन बाय वन। उनका नाम लिखा जा रहा था लेकिन उन्हें सुनाई दे रहा है, और उनका विवेक उन्हें कचोट रहा अंदर से, और वो एक एक करके वहाँ से चले गए, बिगिनिंग एट द एल्डेस्ट इवन अनटू द लास्ट। पहले बुजुर्ग गए, प्राचीन गए, उसके बाद जवान लोग सभी चले गए। जीसस वॉज लेफ्ट अलोन एंड द वुमन स्टैंडिंग इन द मिड्स, बीच में मझधार में एक औरत खड़ी है। धर्म के ठेकेदार चले गए, हाय वो शांतिदाता के, मुक्तिदाता के, जीवनदाता के, जगत की ज्योति के कितना करीब आके भी खाली हाथ लौट गए। बहुत सारे लोग खाली हाथ हैं, खाली दिल हैं, अभी भी उन्हें मिला नहीं है कुछ भी। चर्च में जाते हैं लेकिन अंदर से जीवन बदला नहीं है। ये खाली हाथ लौट गए, और क्या लिखा है 10 वचन, व्हेन जीसस हैड लिफ्टेड अप हिमसेल्फ, यीशु मसीह ऐसे जमीन पे लिख रहा है, फिर उसने ऐसे अपना गर्दन उठाई, एंड सॉ नन बट द वुमन। अब वो औरत को देखता है, उसने औरत को देखा भी नहीं पहले, अब उसने किसी को नहीं देखा। वो धर्म के ठेकेदार जो थे सब चले गए। ही सेड अनटू द वुमन, वेयर आर दोज दाइन एक्यूजर, तेरे ऊपर दोष लगाने वाले कहाँ गए? हैथ नो वन कंडेम्ड दी, क्या तेरे ऊपर किसी ने दोष नहीं लगाया? शी सेड नो मैन लॉर्ड, एंड जीसस सेड अनटू हर, नीदर डू आई कंडेम दी, उसने कहा मुझे किसी ने दोषी नहीं ठहराया। यीशु मसीह कहता जा, मैं भी तेरे ऊपर दोष नहीं लगाता हूँ। लेकिन यीशु मसीह ने इस औरत को फ्री पास नहीं दिया पाप करने के लिए, कि तू फ्री है जैसा मर्जी जीवन गुजार। यीशु मसीह से कहते हैं, गो एंड सिन नो मोर, जा और फिर से पाप मत करना। बहुत सारे लोग हाइपर ग्रेस की झूठी शिक्षा देते हैं, उनको मालूम नहीं है यीशु मसीह ने, आपको मालूम, उस व्यक्ति को जो 38 सालों से पड़ा था पूल के पास बेथेस्दा के, यीशु मसीह उसके पास जाता है, यीशु मसीह उसे चंगा करता है और उसे कहता है अपना बिस्तरा उठा और जा। वो बिस्तरा उठा के चला जाता है। फिर यीशु मसीह उसे कहाँ मिलता है? फिर यीशु मसीह उसे हैकल में मिलता है जाके। वो बंदा सचमुच बदल गया। वो हैकल में मिलता है तो आपको मालूम यीशु मसीह उसे क्या कहते हैं? यीशु मसीह वहाँ भी कहते हैं जगत की ज्योति मैं हूँ। और यीशु मसीह आपको मालूम उसे क्या कहते हैं? यीशु मसीह उसे कहते हैं, गो एंड सिन नो मोर, जा अब दोबारा पाप मत करना, कहीं ऐसा ना हो इससे भी बुरी चीज़ तेरे ऊपर आ जाए। आपको मालूम वो जो जहाँ पे वो व्यक्ति को रखा गया था वहाँ पे कुंड था, पानी का तालाब था, 5 पोर्चेस बने हुए थे। ये व्यक्ति हर साल कोशिश करता था लेकिन कोई और पानी में चला जाता था, क्योंकि एक स्वर्गदूत आके पानी को हिलाता था, जो पानी में पहले उतरता था वो चंगा हो जाता था। ये बंदा ऐसे था, शायद ऐसे, इसका कोई भी नहीं था, इसको 38 सालों का तजर्बा था वहाँ रहते रहते। इसने 38 बार चमत्कार देखा,
38 बार ऐसे लोगों को चंगे होता देखा जिन्हें कोई चंगा नहीं कर सकता था। हर बार ये इसको पता लग गया था इतने समय पे स्वर्गदूत आएगा, ऐसी ऋतु आती है तो स्वर्गदूत आएगा, पूरा इसको अनुभव हो गया था। लेकिन इससे पहले कि ये वहाँ पे पहुँचे, कोई और अपने रोगी को बीच में डाल देता था। 38 बार ये व्यक्ति ने आशा अपने दिल में रखी, अपने दिल में आस्था बनाई, विश्वास किया कि इस साल मेरी बारी होगी, मैं चंगा हो जाऊंगा। लेकिन हर साल कोई और चंगा हो जाता था। एक फरिश्ता आता था वहाँ पे, पानी हिलाता था और चंगा करता था एक बंदे को। आपको मालूम यीशु मसीह जो इसे बात कहते हैं वो बड़ी भेद की बात है। वो स्वर्गदूत इस बंदे को शायद पसंद नहीं करता था, उस स्वर्गदूत ने इसकी सहायता नहीं की चंगा होने में। आपको मालूम क्यों? क्योंकि दिस मैन वॉज अ सिनर, इस व्यक्ति ने को बड़ा भयंकर पाप किया था जिसकी वजह से ये ऐसे हो गया था। इसलिए यीशु मसीह से कहते हैं, देखना आगे से पाप मत करना, कहीं इससे बड़ी लानत तेरे ऊपर ना आ जाए। हालेलुया। एंजल इसे पसंद नहीं करता था, लेकिन यीशु मसीह ने इसका बेड़ा पार किया। हालेलुया। और इसे चंगा कर दिया। और यीशु मसीह ने कहा, मैं जगत की ज्योति हूँ। हालेलुया। झरने को जो त्यागेगा उसका नाम जीवन की पुस्तक से मिटा दिया जाएगा, धूल में लिखा जाएगा उसका नाम। इसलिए यीशु मसीह उस धूल के अंदर लिख रहे थे। तो भाई और बहनों, हम इस सच्चे कलाम को पकड़े, मनुष्य की परंपराओं को नहीं, मनुष्य के रीति रिवाजों को नहीं, मनुष्य की अपनी दिमाग से बनाई गई कॉमेंटरीज को नहीं, अपने डिनोमिनेशन के मार्गों को नहीं, इस जीवित कलाम को, इसको खोजें, इसके अंदर घुस जाएं, इस कलाम के अंदर। हालेलुया। आज की शाम मैं यही छोटा संदेश दूंगा। कल सुबह अर्ली मॉर्निंग हम मिलेंगे और प्रार्थना करेंगे। कल एक और सभा करेंगे, उसके बाद मुझे ट्रैवल करना है। उसके बाद मैं शाम को देखूंगा, इफ़ पॉसिबल वील हैव अनदर सर्विस। और प्रार्थना में रहिएगा, इसके बाद फिर हम उपवास में चले जाएंगे। हालेलुया। थोड़े दिन खाना खाते हैं, दो तीन दिन, फिर दो तीन दिन फास्टिंग। कितना अद्भुत जीवन है यीशु मसीह के चरणों में समय बिताना, कितना अनोखा, कितना अद्भुत है। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह आप सबको बहुत बरकत दे। सुबह मॉर्निंग में मैं आप सबके लिए प्रार्थना भी करूँगा, इंटरसीड करूँगा। तो सभी लोग मॉर्निंग में जुड़ जाइएगा, अर्ली मॉर्निंग। खुदावंद यीशु मसीह आप सबको बरकत दे। द लॉर्ड ब्लेस यू ऑल। यीशु मसीह के जलाली नाम में आमीन।